हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का प्रीति ज्ञान में। जानकारी से रिलेटेड वीडियो देखने के लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के एंड तक देखिए। पहला क्वेश्चन है, कोलेरू झील कहाँ है? केरल, पंजाब, गुजरात, आंध्र प्रदेश। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, दामोदर घाटी बहुउद्देश्य परियोजना किस राज्य में स्थित है? बिहार, पंजाब, गुजरात, पश्चिम बंगाल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर 3, निम्न में से किसे मोतियों का शहर कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न। गुटर, हुबली, कानपुर, हैदराबाद। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर 4 है, नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 5 है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है लद्दाख, कानपुर, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 6 है, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? मुंबई, इंदौर, भोपाल, नई दिल्ली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, मुंबई। क्वेश्चन नंबर 7 है, सबसे ज्यादा प्राकृतिक गैस के भंडार किस देश के पास है? रूस, यूरोप, भारत, भोपाल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, रूस। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं, हाल ही में भारतीय कला महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? भोपाल, लखनऊ, हैदराबाद, नई दिल्ली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर 9, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? तुर्की को, फ्रांस को, इटली को, जर्मनी को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, तुर्की को। क्वेश्चन नंबर 10 है, निम्न में से किस देश को विश्व का कॉफी का कटोरा कहा जाता है? क्यूबा, भारत, ब्राजील, अर्जेंटीना। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, ब्राजील। क्वेश्चन नंबर 11, पवनों का देश कहा जाता है? नॉर्वे, न्यूयॉर्क, डेनमार्क, अमेरिका। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, डेनमार्क। क्वेश्चन नंबर 12, किस देश की संसद को डाइट कहा जाता है? जर्मनी, जापान, मलेशिया, इजराइल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, जापान। क्वेश्चन नंबर 13, नहरों का देश किसे कहा जाता है? भारत, जापान, नेपाल, पाकिस्तान। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर 14 है, दुलहस्ती बांध किस नदी पर स्थित है? चिनाब, महानंदी, गोदावरी, भागीरथी। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, चिनाब। क्वेश्चन नंबर 15 है, किसे सफेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न। रोम, क्यूबा, थाईलैंड, फिनलैंड। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, थाईलैंड।